हाय मेरे प्यारे बच्चों, देखो कैसे पूरा खाली स्ट्रक्चर पड़ा हुआ है। अब इसमें देखो ट्रक ने सामान लेके आया हुआ बच्चों। अब सर जो ट्रक है इस सारे सामान को कैसे फिट करता है, देखिए पूरा फिट कर दिया। पूरा नीचे का घर को बना के कंप्लीट कर दिया। अब बच गया ऊपर का लगाने के लिए। अब ऊपर का देखो बच्चों कैसे लग रहा है। ऊपर का भी आधा तैयार हो गया और भी सामान देखो बच्चों। नीचे पत्थर लगा दिया, नीचे पत्थर पूरा अच्छे से बिछा के बच्चों रेडी कर दिया बच्चों। चलो बच्चों आगे देखते हैं। अब जो क्रेन मशीन है हमारी, ये क्या सामान लेके आई हुई है बच्चों। एक क्रेन मशीन नहीं बच्चों, ट्रक मशीन है। देखिए कैसे और सामान लेके आया हुआ बच्चों। ये देखिए क्या सामान लगा दिया। ये देखिए बच्चों सारा कांच लगा दिया बच्चों खिड़की में। और बच्चों देखते हैं ये इधर क्या करता है बच्चों। ये देखिए बच्चों इस साइड भी जहाँ जहाँ कांच का कमाल था, शीशे का कमाल था, वहाँ लगा के रेडी कर दिया। चलिए बच्चों अब हम दिखाते हैं आप लोग को जो हमारी ट्रक आई हुई थी, उस ट्रक का कैसे पार्ट्स लग रहा है बच्चों। लगने के बाद बच्चों हमारी गाड़ी जो है बनके कंप्लीट हो गई बच्चों, फाइनली तैयार हो गया बच्चों। अब उसके बाद बच्चों जो हमारा ट्रक है, हमने तो काम पहले दिखा दिया था, अब डीजल खत्म हो गया है तो डीजल हम डाल देते हैं अपने ट्रक में। डीजल डालने के बाद बच्चों फिर क्या होता है उसके बाद हमारी ट्रक जाती है स्टेज पे। उसका शो है एक स्टेज शो, वहाँ पे सारे लोग फोटो खींचते हैं, उसका सेल्फी लेते हैं बच्चों। फिर उसके बाद देखिए हमारा ट्रक आ जाता है सर्विस कराने, क्योंकि इसका डाला जो है थोड़ा सा कहीं पे चोट लग के दब गया था, तो उसकी वजह से गाड़ी बन के रेडी हो गई। फिर बच्चों चले बच्चों जो हमारी ट्रक आई हुई थी सामान लेके बच्चों, शीशा विंडो का, उस देखिए बच्चों उसके असेंबली हो रहा है। उसका भी पार्ट्स हमने लगा के रेडी कर दिए बच्चों। देखिए कैसे पार्ट्स लगाने के बाद कैसे दिख रहा है बच्चों। चलिए बच्चों अब इसको भी हम लेके चलते हैं अपने बिल्ली मास्टर के पास। देखिए बच्चों कैसे बिल्ली खड़ी है और टायर पंचर हो गया। अब टायर में हम हवा डालेंगे बच्चों। देखिए कैसे हम टायर में हवा डाल रहे हैं। हवा डालने में बहुत ही मजा आता है बच्चों। कैसे हवा डालने के बाद हमारा जो टायर पंचर था बनके रेडी हो गया बच्चों। चलिए बच्चों अब हमारी गाड़ी जो है ये आ गई स्टेज शो पे बच्चों। अब यहाँ स्टेज शो होने वाला है इनका। होने के बाद बच्चों अब देखिए आ गया गैरेज में। कितनी गंदी हो चुकी है बच्चों, कितनी मट्टी पड़ा हुआ है, कितना गंदा दिख रहा है जो गाड़ी आई अभी। ओह सो सैड बच्चों, बिल्ली भी नाराज हो गई बच्चों। देखिए बिल्ली कैसे बड़ी बड़ी आँख करके दिखा रही है इस गाड़ी को। चलिए बच्चों अब धो देते हैं इसको, इसका होगा वॉशिंग। चलो बच्चों पानी मारते हैं। अच्छे से पानी मारने के बाद बच्चों अब इसको हम अच्छे से धोने के बाद क्या करेंगे, अब इसके ऊपर हम लगाएंगे झांक। बहुत ढेर सारा झांक लगा देंगे। यानी देखिए बहुत सारा झांक लगाने के बाद बच्चों इसके बाद पूरा झांक से भर देंगे। झांक से भरने के बाद बच्चों अब बड़ी वाली मशीन का जो ब्रश होता है बच्चों वो आएगा। उस बड़ी वाली मशीन के ब्रश से हम इसको धोएंगे बच्चों। देखिए अब हम बड़ी वाली मशीन जो होती है ब्रश, उससे हम साफ कर रहे हैं बच्चों। आगे पीछे करके इसको अच्छे से हम ब्रश से धुल लेंगे बच्चों। धोने के बाद बच्चों चलिए बच्चों हमारा धुल के रेडी हो गया। इसी तरह हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद बच्चों। बाय बाय बच्चों। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बच्चों।